यदि कोई ऐसा व्यक्ति हो जो पुराने नज़ले जुखाम से, किसी अन्य कारण से, बलगम काफ़ी आने से या पेट खराब होने से काफ़ी परेशान हो, ऐसी स्थिति में सूखा आंवला तथा मुलट्ठी बराबर मात्रा में लेकर चूर्ण बना लें या फिर बना हुआ चूर्ण ले आएं। मिश्रण को 1 चम्मच सुबह तथा 1 चम्मच शाम गर्म पानी के साथ कुछ दिन लें तो बलगम की परेशानी से छुटकारा पाएंगे।